हेलो दोस्तों, ये मेरे पास आज एक सोनी का डीवीडी होम थिएटर सिस्टम आया है। मॉडल है TZ215। तो इसमें जो प्रॉब्लम है, इसके एक चैनल में साउंड नहीं है और बाकी सारे स्पीकरों में साउंड है। इसके एक चैनल में साउंड नहीं है। तो मैं आपको बताता हूँ इसका फॉल्ट क्या है। इसमें ये जो इसका आईसी है, ये साउंड का प्री एम्पलीफायर भी होता है और इसी में से इस पर डाटा सिग्नल निकलता है। तो इसमें एक रेजिस्टेंस ख़राब है। ये ऑसिलोस्कोप पे देखिए, ये इसकी पल्स देखिए और ये ठीक है। इसमें इसकी एक रेजिस्टेंस है सेंटर वाले, इसी की सेंटर वाले की, ये देखिए यहाँ पे पल्स नहीं आ रही। ये जो रेजिस्टेंस है मैंने यहाँ पे प्रोब लगाई तो ये इसकी पल्स आ रही है, सिग्नल आ रहा है इसमें। और ये 47 ओम की रेजिस्टेंस है, तो इधर भी आनी चाहिए, इधर नहीं आ रही। इसके साथ ही ये रेजिस्टेंस लगी है, एक इधर आ रही है लेकिन इधर भी आ रही है, ठीक है। तो इसके जो सेंटर वाली रेजिस्टेंस है, इसमें ये पल्स आ रही है, यहाँ पे नहीं आ रही। ये देखिए यहाँ पे नहीं आ रही। ये मैं चेंज करता हूँ, ये इधर लगाई तो इधर पल्स आ गई और दूसरे एंड पे लगाई तो नहीं आई। तो ये 47 ओम की रेजिस्टेंस है, इसको मैं चेंज करके देखता हूँ इसमें साउंड आती है। तो कई बार फॉल्ट जो है वो मल्टीमीटर से नहीं मिलते, तो ऑसिलोस्कोप से देखने पड़ते हैं। तो मेरे पास ऑसिलोस्कोप है, मैंने उससे इसको चेक किया और ये रेजिस्टेंस इसकी ख़राब निकली है। तो रेजिस्टेंस लगा के चेक करते हैं, फिर वीडियो में मेरे साथ बने रहिए दोस्तों। तो फ्रेंड्स, मेरे पास ये 47 ओम की SMD रेजिस्टेंस है। मैं इसको लगा के फिर इसको चेक करता हूँ इसमें साउंड आई कि नहीं। तो फ्रेंड्स, ये रेजिस्टेंस लगा दी और इन स्पीकरों में साउंड आ गई है। एक में नहीं आती थी, एक में फिर इसका ये आईसी ख़राब है। ये प्री एम्पलीफायर का आईसी है, ये जो इस आईसी के साथ कनेक्टेड है। ये आईसी सबवूफर के लिए है और उससे ये एक जो रेड वाला स्पीकर है ये चलता है। इस आईसी से सबवूफर ठीक था, रेड वाला स्पीकर जो है वो नहीं चल रहा था। तो मैंने रेड वाले स्पीकर को चलाने के लिए ये इस आईसी से इसकी जो पल्स है, सिग्नल है, इसको दिया। इसमें डाटा सिग्नल से ही ऑडियो सिग्नल जाती है। इसमें डाटा सिग्नल आ रहा था लेकिन ऑडियो सिग्नल नहीं आ रही थी। तो ऑसिलोस्कोप से चेक किया तो ये आईसी ख़राब है। फिर मैंने ये देखिए, ये जो एक रेजिस्टेंस है ये 47 ओम है, जो बीच में ये 38307 है, ये वाली रेजिस्टेंस मैंने चेंज की है, ये 47 ओम की है। और इन दोनों रेजिस्टेंस से ये दो जंपर लगाए हैं। इसकी जो रेजिस्टेंस है उसको ओपन करके ये जो जंपर है ये इस आईसी में दिए हैं। इस आईसी को कट कर दिया, ये आईसी ख़राब था, इस वाले आईसी को ये वाले जंपर दिए हैं। तो इसमें अब सारे स्पीकर चल रहे हैं। अभी ये जो है कॉपीराइट के चक्कर में आपको साउंड नहीं सुना सकता, लेकिन ये सेट ओके हो गया। तो कल इसके जंपर दूसरे जंपर वायर से इसको कनेक्ट करेंगे और फिर बंद करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो में बने रहिए मेरे साथ। मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट भी करें। तो फ्रेंड्स, इसमें जंपर लगा दिए अच्छी तरह से। अब हीट सिंक लगाते हैं और इसको चलाते हैं। ये ओके हो गया।